इस छोटी सी चिड़िया का थूक हजारों डॉलर में बिकता है। स्विफ्टलेट नाम की ये चिड़िया नेस्टिंग सीजन में लकड़ी या पत्तों से नहीं बल्कि सिर्फ अपने थूक से घोंसला बनाती है। धीरे धीरे ये थूक गुफा की छत पर जमकर एक नाजुक चांद जैसी आकृति ले लेता है। लेकिन असली पागलपन इंसान करते हैं। खतरनाक गुफाओं में उतरकर ये लोग थूक से बने इन घोंसलों को बड़ी सावधानी से निकालते हैं ताकि एक भी घोंसला टूटे न। फिर घंटों सफाई के बाद यही घोंसला बदलता है एक जेली जैसे पदार्थ में और उसी से बनती है दुनिया की सबसे महंगी डिश। ऐसे ही चौंकाने वाले फैक्ट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।